لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بارك الله والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك واللعن على أعدائهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صلوات الله صلى الله من وعليهما. شب اول ماه مبارک رجب اور شب ولادت امام پنجم حضرت امام محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس مناسبت سے پہلے کچھ چیزیں عرض کی جائیں گی فضیلت رجب میں، کہ یہ جو مہینہ ہے رجب کا اس کی عظمت کیا ہے، اور پھر امام نے کیا فرمایا جن کی آج ولادت کی شب ہے. چنانچہ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے حدیث قدسی میں، کیا شہر و شہری مہینہ میرا، والعبد و عبدی بندہ میرا، والرحمت و رحمتی رحمت میری، فمن دعانی فی هذا الشهر عجبتو، بس جو بھی اس مہینے میں مجھ سے طلب کرے گا، دعا کرے گا، مانگے گا، میں اس کو عطا کروں گا. وَمَنْ سَأَلَنِي أَعْطَيْتُ، یا مولا امیر المؤمنین حضرت علی علیہ السلام، رجب و شہر و شعبان شہر رسول اللہ، رجب میرا مہینہ ہے اور شعبان رسول اللہ کا مہینہ ہے. ایک روایت میں کیا کہ رمضان اللہ کا مہینہ ہے، تب یہاں سے شروع ہوتا ہے رجب مولا کا مہینہ، شعبان رسول اللہ کا مہینہ، رمضان اللہ کا مہینہ. تو کہا جا سکتا ہے نا کہ جو علی ملے تو نبی ملے، جو نبی ملے تو خدا ملے. اس مہینے کے فضیلت میں ارشاد فرماتے ہیں کہ رجب شہر عظیم، رجب بڑا زبردست مہینہ ہے. یضاعف اللہ فیہ الحسنات، اس مہینے میں اللہ نیکیوں کو دوگنا کر دیتا ہے. وَيَمْحُو فِيهِ السَّيِّئَاتِ، اور اس مہینے میں گناہوں کو اللہ تبارک و تعالی مٹا دیتا ہے. یا ایک جگہ اور اللہ فرماتا حدیث قدسی میں کہ رجب حبل اللہ، رجب اللہ کی رسی ہے. چنانچہ ارشاد ہوتا ہے جعلت هذا الشهر حبلا بيني وبين عبادي، میں نے اس مہینے کو اپنے اور اپنے بندوں، جیسے کنواں ہے فرض کیجیے، آدمی اگر کنویں میں گر جائے اوپر چاہے جتنا طاقتور بیٹھا ہو آپ نکل سکتے ہیں کنویں سے، جب تک کہ درمیان میں رسی نہ ہو، کہ رسی کا ایک سرا کنویں کے اوپر والے پاس ہو اور دوسرا سرا آپ کے پاس ہو، جب تک وہ رسی نہیں ہوگی نکال لیں. ہم لوگ سب گناہ کے کنویں میں گرے ہوئے ہیں، اس میں سے کیسے نکلے؟ اللہ فرماتا ہے رجب میری رسی ہے، جس نے رجب کو تھام لیا وہ جہنم سے نکل گیا. فرماتے ہیں کہ رجب جعلت هذا الشهر حبلا بيني وبين عبادي، اللہ کہتا میں نے اس مہینے کو یعنی رجب کو اپنے
और अपने बंदे के दरमियान रस्सी करा दिया। फमने अतसना बिही वसलत भी, जिसने इस महीने को थाम लिया, यदि रजब में जो आमाल है वो बजा लाया वो मुझ तक पहुंच जाएगा। पैगंबर फरमाते हैं रजब शहरुल्लाह असब तसुब्बुल्लाह फीह रहमा अला इबादे। अब असब को मैं आपको कैसे समझाऊं? साइकिल चलाई है आपने, तो साइकिल के दो तरीके, एक ये है कि साइकिल आप जो है चढ़ाई में चलते हैं तो मेहनत लगती है, कभी कभी गद्दी छोड़ के खड़े होकर चलाना पड़ता है तब चढ़ाई में चलता है, और कभी कभी वही उतार होता है तो उस उतार पर क्या करता है साइकिल वाला, एक पैडल जोर से मारा आराम से बैठा हुआ और चला जा रहा है। ये मतलब है असब का, रजब के महीने में रहमत ऊपर से ठंडाई की तरफ आ रही है। चुनांचे इमाम फरमाते हैं, पैगंबर फरमाते हैं रजब शहरुल्लाह असब, रजब अल्लाह की रहमतों का महीना है। वाह वाह। यसुब्बुल्लाह फीह रहमा अला इबादे, इस महीने में अल्लाह अपने रहमत को बंदों पर तेजी के साथ, जैसे ढलान पर साइकिल तेजी से जाती है, वैसे रजब में बंदों के ऊपर रहमत तेजी से आती है। एक जगह और पैगंबर फरमा, देखिए इस महीने बहुत से आमाल है, वो इंशाल्लाह जब किसी मौके पर कहीं अपना घर में बैठे किताब में देख लिया या कहीं तो पढ़ देगा, मैं आपको थोड़ा सा सुना के जाता हूँ। एक जगह फरमाते पैगंबर, इन फिल जन्नत कसरन ला यदखुलु सवाम रजब, ट्रेन है ना, ट्रेन पे चलते हैं आप, तो यहाँ से फर्ज कीजिए आपको दिल्ली जाना है नजीबाबाद से, आप जो है वो 200 का भी टिकट मिल जाएगा, 150 का भी, आपको 500 का भी टिकट मिल जाएगा, आपको फर्स्ट क्लास में जाइए 1000 रुपये का भी टिकट मिल जाएगा। तो 1000 वाला 500 वाले भी जा सकता है जिसके पास, लेकिन जिसका जनरल टिकट है वो स्लीपर में नहीं जा सकता, जिसका स्लीपर का टिकट है वो थर्ड ए सी में नहीं जा सकता, जिसका थर्ड ए सी का है वो फर्स्ट एसी में नहीं जा सकता। कसा तो हमने भी पैसा दिया है, इन्होंने पैसा दिया है, कैसे ये फर्स्ट में, कैसे हम थर्ड में, कैसे हम जनरल में, जवाब पैसा तो दिया है, कितना दिया ये तो देखो। ऐसे ही जन्नत में भी रिजर्वेशन है, इनके लिए पैगंबर ने फरमाया इन फिल जन्नत कसरन ला यदखुलुहु इल्ला सवाम रजब, रजब में एक कसर ऐसा है, जन्नत में एक कसर ऐसा है, एक महल ऐसा है कि ला यदखुलुहु इल्ला सवाम रजब, जिसमें कोई नहीं जा सकता सिवाय उन लोगों के जिन्होंने रजब के महीने में रोजे रखे हो। वो रिजर्व है रजब वालों के लिए जो रजब में रोजा रखते हैं। तो ये मैंने चंद हदीस आपके खिदमत में नकल की कि आज रजब की पहली रात है, चांद रात है, तो ये जो महीना आ रहा है बड़ी बरकतों का महीना है, बड़ी रहमतों का महीना है, और इस महीने में आप देखिए आज की शब पहली रजब विलादत इमाम मोहम्मद बाकर, फिर पांच रजब, फिर इमाम की विलादत, फिर दस रजब इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम की विलादत की तारीख, फिर 13 रजब किसी से छुपा नहीं मौला की विलादत की तारीख,
फिर 15 रजब बाज रवायतों के इत्तेफाक जनाब ज़ैनब की शहादत की तारीख है, फिर 22 रजब सबसे बड़ा दुश्मन मौला का उसके इंतकाल की तारीख है, फिर आइए साहब 24 रजब फतह खैबर और एक रवायत के इत्तेफाक से विलादत जनाब अली असगर लगी तो एक रोटी वाला था सामने, उसके यहाँ पहुंच गए, भैया जरा एक रोटी हमको भी दे दो।
और मैं ये पुराना मजाक कपड़ा पहने हुए और लोग भी लाइन में लगे, चले अच्छा ये सब लाइन में लगे, चला उनको भगा दिया जाए वो कि हमारे बढ़िया जो दस दस बीस बीस रोटी लेने वाले उनके चक्कर में एक रोटी ले वाले वो चले गए बेचारे। एक आदमी ने पहचान लिया, कहने लगे ये जिनको तुमने भगाया इनको पहचानते हो? कहने लगे नहीं, कहने लगे वो फलाना बुजुर्ग है भाई। अरे मैं भी उनका मुरीद हूँ। वो छोड़ के दुकान भागा, गया वो सरकार गलती हो गई माफी चाहते हैं साहब माफ कर दीजिए। उन्होंने कहा चलिए साहब वापस करना। उन्होंने कहा अच्छा साहब आप अगर वापस चलिए मैं पूरे गांव को खाना खिलाऊंगा। खाने का बड़ा सवाल है भाई हाथ में है। भाई अंबर फरमाते हैं खैरकुम मन अतअमतहा वहफ्शर सलाम वसल्ला वन, तो मैं सबसे बढ़िया आदमी जो लोगों को खाना खिलाता पेट भरने वाला। तो जब उसने कहा कि चलिए साहब मैं आपको खाना गांव वालों को खिलाऊंगा आप बस चले चलिए, तो उन्होंने कहा चलो कोई बात नहीं माफ किया उसको चले आए। अब पूरे गांव की दावत हुई खाना वाना खा लिया। तो इसने पूछा कि हुजूर एक सवाल कर सकते हैं आपसे? वही पीर साहब से कहा पूछो। कहने लगा सरकार ये बताइए जहन्नम किसको कहते हैं? क्या पूछा उसने इसी रोटी वाले ने जिसकी दुकान है जो भगा दिया था इनको, उनसे पूछा हुजूर जहन्नम किसको कहते हैं? कहा जहन्नम इसी को कहते हैं कि कपड़ा देख करके तुम गरीब को भगा दो और मालदार के साथ मिला लो। जहन्नम इसको कहते हैं कि अल्लाह की खुशनूदी के लिए तुमने एक परदेसी को एक रोटी नहीं दी और मुझ जैसे इंसान को खुश करने के लिए पूरे गांव को खाना खिला दिया, इसी का नाम जहन्नम है कि बंदे को खुश करने के लिए पूरा गांव खिला दिया अल्लाह को खुश करने के लिए एक रोटी नहीं दे पाए इसी को जहन्नम। समझना हो सकता है वही अल्लाह का वली हो। एक दूसरी वसीयत में है अल्लाह हू अकबर वसीयत इमाम अल-बाकर अलैहि सलाम ले बाद अपनाए। यह वसीयत है इमाम की अपने पास फरजंदों से, फरमाते या बुनैया इदा अनअम अल्लाह अलैक निअमतन फकुल अल्हम्दुलिल्लाह। बेटा जब तुमको कोई नेमत मिले कहो अल्हम्दुलिल्लाह। वहीदा आहजन कहना करूँ और अगर कोई टेंशन तुमको आ जाए अक्सर होता है ना फकुल ला हौला वला कुव्वते इल्ला बिल्लाह। इस जुमले को दोहराओ वहीदा अबता अनकर रिज़्क़ और जब रोजी कम होने लगे तो फस्तग़फिरुल्लाह तो अल्लाह का इस्तग़फार करो यानी ज्यादा से ज्यादा पढ़ो क्या अस्तग़फिरुल्लाह। ये कुरान में भी है सूरह मुबारक है वो पढ़िए नमाज तो वहाँ है कि कसरत से इस्तग़फार करेगा आदमी उसकी रोजी में भी इजाफा होगा उसकी औलाद में भी इजाफा होगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसका नाम है उमर इब्न अब्दुल अजीज। जानते नाम सुना उमर इब्न अब्दुल अजीज ये थोड़ा ठीक आदमी था इन लोगों के बीच में। ये हुआ उमर इब्न अब्दुल अजीज के जमाने तक इस मेंबर से मौला अली को लानत की जाती थी मेंबरों से 70 साल तक। उमर इब्न अब्दुल अजीज जब खिलाफत पर आया तो उसने जो है वो ये सिलसिला बंद करवाया अल्लाह उसको मगफरत करे इसी बुनियाद को। कुछ थोड़ा बहुत ये असल चक्कर ये था कि जब छोटा था ना तो इसका जो टीचर था वो शिया था तो वो कुछ मासा का आसान उमर इब्न अब्दुल अजीज का आया। चुनांचे उमर इब्न अब्दुल अजीज ने जो वो कुछ किया किया है एक दिन इसने इमाम बाकर अलैहिस्सलाम को एक लेटर लिखा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार चलाने का कोई गुण बताइए कोई हुनर बताइए। इमाम अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया कि फकार इमाम उसी का बेतकवल्ला नंबर एक अल्लाह से डर। खलीफा बन गए हो बहुत बड़ी कुर्सी मिल गई है तो
तो सबसे पहला काम तो हाकिम का क्या है कि हुकूमत मिलने के बाद ऐठन न आए, खौफ खुदा और बढ़ जाए, तब सरकार सही से चलती है। इत्तकिल्ला وانت تتخذ صغير المسلمين ولدا, और तुम्हारी गवर्नमेंट में जो बच्चे हैं उनको अपनी औलाद समझो। واوسطهم اخا, जो दरमियानी एज ग्रुप के हैं उनको अपना भाई समझो। وكبيرهم ابا, जो बड़े हैं एज में उनको बाप समझो। فرحم ولدك, जब औलाद समझोगे तो औलाद के साथ रहम करना ये फितरत है बाप की। लाख बदमाशी करें फिर भी बाप बाप होता है, लिहाजा सरकार अगर चलानी है तो छोटों के साथ रहम करो। वसल अखा, जो बराबर के लोग हैं उनसे ताल्लुकात बना के रखो। वह बड़े अबाप, और जो बड़े हैं बाप के बराबर उनके साथ अच्छा सलूक करो, बर्ताव करो। वइदा सनअत मारूफन फरब्बा, और अगर कोई जो हो तुम नेक काम कर रहे हो तो उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करो। तमाम एक मसीहत और है इमाम काफिर अलैहिस्सलाम की सलावत। एक मिजाज हम लोगों का कुछ है, सारे कुछ गलत बात बर्दाश्त नहीं है, बोलते नहीं बोलते, ये बोलते हैं। इमाम क्या कह रहे हैं, वो मुनाफिक है वो अपना छेड़ेगा, तुम अपना अखलाक ठीक से रखो। लिहाजा मुनाफिक भी तुम्हारे सामने आता है तो जबान अपनी ठीक रखो। उसने क्या गड़बड़ की है, नफाक की सजा खुदा देने वाला है। फरमाते हैं कि सानिअल मुनाफिक बिलिसान, मुनाफिक भी अगर है तो उसके साथ बातचीत ठीक ठाक रखो, सही से बात करो। واخلص مودتك للمؤمن, لیکن اگر کوئی مومن ہے تو اس کو دل سے چاہو, مومن کو دل سے چاہو, منافق کو دل سے چاہنے کی بات نہیں ہے, لیکن اس سے لڑائی بھی مت کرو, ہاں بات چیت صحیح. وَإِن قَامِ وَإِن جَالَسَكَ يَهُودِي فَأَحْسِن مُجَالَسَتَ, نان مسلم کے ساتھ بھی اگر بیٹھو تو پیار سے بات کرو, اچھے سے بات کرو. यानी ये इमाम अखलाक सिखा रहा है, नहीं साहब तो साहब ऐसे हैं जी नहीं, मुनाफिक है कलमा पढ़ा मगर तुमको पता मुनाफिक, उससे प्यार की बात करो, मोमिन है दिल से चाहो, नहीं भी कुछ है मुसलमान भी नहीं तब भी अच्छे तरीके से बात कीजिए, ढंग से मिलिए, अपना अखलाक तुमको गिराने का कि इजाजत इमाम ने नहीं दी है। आखिरी बात फरमाते हैं कि इमाम अलैहिस्सलाम ने फिर वसीयत की कि मेरे मरने के बाद इतना पैसा मैं छोड़ के जा रहा हूं, 10 साल तक मीना में लोगों से कहना कि मेरा घर बनाए मेरा मातम करे। ये फरमाते हैं कि पाला ली अभी फी वसीयत ही ला, इमाम सादिक अलैहि सलाम फरमाते हैं कि मेरी वालिद ने एक वसीयत में मुझसे फरमाया या जाफर मेरे माल में से इतना हिस्सा वक्फ कर देना, काहे के लिए लिनवादि तंदुबनी अशर सनीन बिमिना अय्याम अलहज बिमिना, ताकि हज के जमाने में 10 साल तक लोग मिना में मेरे ऊपर गिरिया करें उनके लिए। वफी वसीयत अखरा वऔसा बिसमानिया दिरहम ले मखतम, के मौला ने 800 दिरहम वक्फ किया था कि मेरे बाद मेरा गम बनाया जाए। ये कभी गौर किया आपने, अच्छा उसमें भी क्या शर्त है, अय्याम अल हज, हज के पीरियड में 10 साल तक 800 रुपया दे के जा रहा हूं मेरा मातम किया जाए। इसके पीछे का राज समझे, लोग मातम करेंगे, लोग रोएंगे, सवाल होगा अरे क्या हो गया, तब बताना पड़ेगा कि साहब इमाम बाकर अलैहिस्सलाम को फला इंसान ने कत्ल किया है, फला इंसान ने जहर दिया है, तो इस तरह से कातिल बेनकाब होगा। यानी ये इमामों का मिजाज रहा है
के मरने के बाद मजलिस और मातम की सूरत में इत्तेजाज होना चाहिए। यही वजह है अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग इमाम हुसैन की शहादत के बाद आज भी हर साल वही मजलिस वही मातम बतौर एहतजाज करते हैं। परवरदिगारा जब तक जिंदा है हम सबको तेरे अहले बैत से वाबस्ता रख। आज की शब बड़ी मुबारक शब है, इमाम की विलादत की शब है। परवरदिगारा हम सब की दुआओं को बेहद इमाम बाकर अलैहिस्सलाम कबूल फरमा। लोग बेचारे कि जो किसी मरीज को लेकर के आए हैं, अपने बेटे के लिए कोई परेशान है, खुदा बेहद इमाम बाकर आज की शब ईद की शब है, इमाम की विलादत है, तमाम मरीजों को बेहद अमीरुल मोमिनीन बेहद अहले बैत बेहद इमाम बाकर शिफाए कामिल आजिल इनायत फरमा। الحمد لله رب العالمين.